नमस्कार दोस्तों, वैद्य के राज चैनल में आपका फिर से स्वागत है। मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ कि सूखी खांसी का इलाज घरेलू सामान से कैसे किया जाता है। उसके लिए आपको दो सामान की ज़रूरत पड़ेगी, अदरक और शहद की। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इसको बनाते कैसे हैं। सबसे पहले अदरक के छोटे छोटे टुकड़े करके हमाम दस्ता में डाल लें। इनको अच्छी तरह से काट के इनको अच्छी तरह से इनका वो रस निकालना है अदरक का। फिर किसी साफ कपड़े में इसको छान दीजिए। ये लीजिए, अदरक का रस तैयार हो चुका है। अब आपको 1 चम्मच अदरक का रस तो 1 चम्मच शहद को दिन में कितनी भी खतरनाक खांसी हो, सूखी खांसी, आपको दिन में 3 चम्मच सुबह, दिन में और रात को सोते समय 3 बार इस दवाई का सेवन करना है। आपकी खांसी 2 या दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, डिटेल मिल जाएगी आपको। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। हम आपके लिए और इस अच्छे नुस्खे लेकर आते रहेंगे। धन्यवाद।